ସେ ପିଲାଟା କ'ଣ ଏତେ ଭିଡ଼ିମୋଡ଼ି ହେଉଛି, କୁନ୍ଥଉଛି, ଖାଲି ଚିଚିଡ଼ା ହେଉଛି, କାନ୍ଦୁଛି, କେତେବେଳେ ଢକାର ନେଉଛି, କେତେବେଳେ ହାକୁଟି ବହୁତ ମାରୁଛି, କେତେବେଳେ ହାକୁଟି ମାରିକି ବାନ୍ତି କରିଦେଉଛି, ରାତି ସାରା ଜମା ଶୋଉନି, ଚିଡ଼ୁଛି। ସମସ୍ତେ କହୁଛନ୍ତି ବର୍ପିଂ କରିବାକୁ। ସାର୍ ଏ ବର୍ପିଂଟା କ'ଣ? नमस्कार। आज वीडियो आम बर्पिंग उपर डिस्कस करवा। बर्पिंग जो जिनसटा तार ओडिया कौन कह मु जानी, बर्पिंग ओडिया कौन जानी, बट से बर्पिंगटा कौन, कहीं से दरकार आउ सेटा केते इंपोर्टेंट पिला पे आमे तार ऊपर आज डिस्कस करवा। विशेषकर भिडियोटा डिस्कस करवा छोट बेबी मान जोड़ा आम कहवा जो जन्म परठू जो पिला माने माँ क्षीर खाऊँ डबा क्षीर खाऊँ बाकी धरत आम फास्ट 6 मास भर जो छुआ तांको बहुत इंपोर्टेंट। भिडियोटी आपको बहुत भल लगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। अच्छा, बर्पिंग जीवा पूर्व जो जिनसा कौन आम फास्ट कथा ना जे पिला जो बर्पिंगटा आम कर आर मेन मोटो कौन, पर्पज कौन, जे पिलार पेटरू गैसटा जमी बाहर जीव, ये तार मेन पर्पज। पिलांकर गैस कहीं हुए नॉर्मली गोटे पिला तुरंत पिला आपंकर जन्म परठू 6 मास 8 मास बयस पर्यंत तार प्राइमरी खाद्य कौन, मिल्क। आप जानते क्षीर खाइले छुआंकर गैस हुए कि आप गोटे ग्लास क्षीर पिला पेट पुटपुट हुए गैस हुए पिलांकर गैस हवाटा से बहुत कमन जिनस आंबिड़ा हाकुटी हम, बांती करेंगे, बहुत भिड़ी भांगी हे, पेट पूरा टाइट हो चिड़चिड़ा रे, राति सारा जमा शुबे, पेटा पूरा असहायक फुलिक झाड़ा इरेगुलर हम, तमें कौ दिन झाड़ा 8टा 10टा 12टा 15टा होगा, केबे केबे गोटे गोटे दिन 3 दिन 4 दिन पर्यंत झाड़ा बिल्कुल जीवन छुआ। आउ समटाइम्स झाड़ा पूर्व परिसा पूर्व पिला बहुत कुंथेला कांदिला बेला रोचे, प्रबल हाकुटी मारुचे, आते जहाँ कले भी तुनि होनी। बहुत समय बापा माँ मैंने भूल करते पिला कांदुची भावती पेट पुरनी आणिक डबा दे दिखती, जबकि एपटे मार क्षीर बोई बोई चलती, पिला भी बढ़ी बढ़ी चलती, पिला परिसा सफिशिएंट हो, पिला एकदम एक्टिव थी, वेट भी भल थी, किंतु से भावती पिला कांदुची बोधे भोक हो पेट भरुनी, पुणी जबरदस्ती डबा आणिकी दरकार नथली जबरदस्ती खाती। आहरी डबा खाइला माने जो डबाटा आप दौरान डबाटा क्षीरटा जोटा से एक्चुअली तैयारी होचे गोटे गाय क्षीर, सेटा आसला कौटू गाय क्षीर, गाय क्षीरटा क्या छुआपाई तो हजम किए भलसे कर छुआ बाछुरी भलसे हजम कर, तेणुक से पिला गैस प्रोब्लेम बहुत अधिक हुए जदि पिला आपंकर डबा खाऊे, माने माँ क्षीर खाऊता छुआ मान भी हुए, किंतु डबा खाऊता छुआ आहरी टी एक्सट्रा प्रोब्लेम हो जाए। अच्छा, गैस को तो आम 6 मास पर्यंत जेहेतु पिला को आम केवल माँ क्षीर ही दबा, मैक्सिमम जदि आम माँ क्षीर सफिशिएंट होनी तो डबा क्षीर दबा। थर्ड जिन किसी ना माने किसी पानी आम दे पारानी कि बाहर खाद्य तो छुआ को दे पारानी 6 मास नाला पर्यंत, बिकज गाय माने क्षीरटा ही आप पिला को फास्ट 6 मास खुआते, आउ क्षीर ही गैस प्रॉब्लम बहुत हुए, तो से पिलांकर फास्ट 6 मास 7 मास 8 मास पर्यंत गैस प्रॉब्लम बहुत एक्सट्रीमली कॉमन। पिला क्षीर खाऊा समय मार जो निपलटा पाटे पुरुचे, निपल चारिपट एरिया बहुत एयर शोषी निए, खाली क्षीर टाणी बाकी एयर भी शोषी नहीं पेट को पड़े, सी गोटे एक्सट्रा कारण। एक तो क्षीर गैस प्रॉब्लम हो बाहर क्षीर डाइजेशन ठीक से नहीं पार जो, आ प्लस ता सहित पिला टाणी भी नौ एक्सट्रा गैस। आ बहुत समय कौन हुए आप धरतु पिला को बोतल दौरान, बोतल देखिए बोतलटा धरतु बोतल लास्ट आड़ को अल्प क्षीर थी, एयर भी थी, पिला तो शोषी नब कौन बाछी बाछी खाली क्षीर शोषिब, एयर भी शोषी नब, तो बोतल से सब कहूँ बोतलटा देला टे केयरफुल रही, लास्ट पर्यंत जमी मिल्कटा पूरा तार निपल रहा जमी भर बेसी रही। आ खाली बोतल बहुत समय माँ अच्छा से खाली बोतल छुआ को मुँह को दे दिखाते चुचुमा भाया, से एकदम खराब। तमाने से पिला पेट गैस बहुत अनुसार पड़े, पिला शोषी नब सब गैस टाणी पेट को ढोकीदेव, तमती जमा करेंगे। तो ये है कारण नॉर्मली से कहूना फास्ट 6 मास भितर छुआ मान बहुत कमन कि गैस प्रॉब्लम हुए, से बहुत बैड प्रैक्टिस भी सब अच्छी, जमी कि पिला को आप ग्राई पटर ग्राई मिक्सचर जन्मगुटी लिपि ट्यूब निशान एटा सेटा दियो, से पानी पी दियो, ये कर दियो से कर दियो, बहुत केते जण नहीं कि गुणी गारेडी पाखे झड़ाती अमका कर किसी से लाभ ना। ओनली सिंपल सॉल्यूशन आम सब कहूँ सेटा हूँ बर्पिंग। बर्पिंग हूँ माने आम कहवा जदि भेरी सिंपल ताको जदि अंडरस्टैंडिंग आम रखा जे पिला को ताको किछिटा मैन्यूवर अच्छे, किछिटा मेथड अच्छे जो आम ताको तार पेट्रो गैस को बाहर करदे। मुझे 5टा मेथड कहबी आज, जो मेथड रे आपन पिला को बर्पिंग करेंगे ताको धीरे जमी से धीरे धीरे पेट्रो गैस बाहर जीव। सबुठ कॉमनेस्ट मेथड जदि आम कहवा जो आम सब माँ मान को आप भी जानते सेटा हूँ कौन, धरतु फॉर एग्जांपल एटा गोटे बेबी, गोटे बेबी छोटे तो बड़ पिला भाई देखा गोटे छोट बेबी, धरतु बेबीटा को जिते आप कांधे पकाउं, कांधे पकड़ा बेलू ये फास्ट मेथड आम कह नंबर 1 मेथड बर्पिंग फास्ट मेथड रे आम कांधे पकाउं, आम सब ध्यान रखा कांधर ये जो पिलार चीन रहा, चीनटा जस्ट एभव आपंकर शरीर रूप रहा, एमती ना एमती रहा, ये भी है भूल। बहुत समय आम एमती थापिड़ दो, ये भूल होगा कारण चीनटा आप आहरी ऊपर रहा, प्लस यहाँ एमती कड़ेबनी,
एमती हेल्ले भूल हो गला तार मुहटा पूरा बॉडी को पूरा स्ट्रेट रहा पूरा पूरा चीनटा पूरा भरा देगी जमी पिलाटा स्ट्रेट पछपट को अनेक रही ना जे एमती ना जे एमती बुझिपारे तो ये तार प्रॉपर मेथड ताको कांद्रे भरा देले सेकंड है जो आपन पिला को बर्पिंग कर जो हाथ नौ हाथ पूरा ना धीरे धीरे एमती बाड़ेबार अच्छे जस्ट ये कला बेले ना जोर जोर बाड़ेबार अच्छे आपन को दीटा जिन करार अच्छे गोटे है कौन ना सिंपल ताको रब मैंने धीरे धीरे पिठे सर्कुलर मूवमेंट रे ताको रब करेंगे फॉलोड बाय टैप टैप माने जेंटल टैप ना बहुत जोर ना बहुत जमी पिला को आराम लगे आप टैप करेंगे पुणी किसी समय रब करेंगे टैप करेंगे ये जो रब टैप दीटा कंबाइन होकर कहवा बर्पिंग ये जिन के समय रखापाखि आम कह मिनिमम गोटे बर्पिंग टाइम 10 मिनिट मिनिमम हवा उचित गोटे फीडिंग धरते आप 15 मिनिट 20 मिनिट दौरान मिनिमम 10-12 मिनिट पर्यंत पिला को बर्पिंग करूँ जदि आप बर्पिंग करूना छुआ को जानी था आप फीडिंगटा इनकम्प्लीट हो गला आप फीडिंग गोटे पार्ट आप मिस करगले राति 3टारे भी हो पिला को आप ब्रेस्ट फीडिंग करूँ रात पिला उठी कांदिला आप क्षीर देले बर्पिंग करके शोबे खाली जब क्षीर खाइला शुई पड़े आप शुई पड़े गला से पिला सकाल एत कांदे आप मुंड खराब हो तो बर्पिंग न करवा द्वारा पिला गैस बाहरी पारे ये जिनस जोड़ा आप ध्यान रखिए ये फास्ट क्वेश्चन मुझे गोटे जिन भूली गली कहवाक जे पिला कहीं प्रोब्लेमटा हुए आम देखो आम गोटे भोजी भात खाऊ जहाँ भी खाऊ पेटर गोटे गैस होगा आम कौन कर बाहर कर दौरान कर ना ना आम जानी आम पोजिशनटा एपट सेपट करदे बाहर गैस यही जो जिनसा हो जाए जो जिनसा पिला निजे कहीं कहीं पेटर स्ट्रक्चरटा ही सेमती से जो स्पिंक्टर अच्छे आम जो लोअर एसोफेजियल स्पिंक्टर अपर एसोफेजियल स्पिंक्टर पिलांकर तार निज निजर कंट्रोल ना आम ये जो निज स्पिंक्टर को ढिला कर दौन ना बाहरी हो गैसटा पिला कर तो आम टिके डिफरेंट पोजिशन जब मानिपुलेट करके टैप करदे गैसटा बाहरी जीव वेरी सिंपल अच्छा ये फास्ट सेकेंड जिन कौन आम आ गए मेथड कौन कर धरतु आपंकर जमी कहली आपंकर चेस्ट अच्छे चेस्ट उपर पिला को एमती रखिके चिन को सीधा रखिके एमती टैप करेंगे ये है नंबर 2 ताकू भी जेंटल टैप जमी कहली रब एंड टैप ये भी सैया 10 मिनिट 12 मिनिट मु कहूनी जे आप सबुथर 5टा जाक स्टेप करेंगे से नहीं थोड़े यहाँ कले थे आउ गोटे करेंगे आउ गोटे टाइम करेंगे डिफरेंट टाइप कले पिला को भी भल लगे आपन को भी बोर लगे आउ सब आम कहू बर्पिंगटा कौन खाली माँ करेंगे बापा अच्छा जेजेबापा जेजेमा अच्छा अजा आई अच्छा से कम कौन कि कम लगाता तो बर्पिंग समस्ते मिसिक करूँ बर्पिंग करने द्वारा खाली जे पिला को आराम लगे से नुहे बर्पिंग करने द्वारा गोटे बढ़िया बॉन्डिंग छुआर सहित क्रिएट हुए मार तो माँ को आम सब कहू एटलिस्ट ब्रेस्ट फीडिंग कलापर किसी समय आप बर्पिंग करूँ बर्पिंग करने द्वारा मार मेंटाली गोटे भारी खुशी लगे मैंने पिला को निज छाती रखिक पिला माँ जो निजे टैप कर जो गोटे बढ़िया हैप्पीनेस फिलिंगटा आसो से ब्रेस्ट फीडिंग ब्रेस्ट मिल्क सिक्रेशनटा अधिक हुए तेणुक आम सब कहूँ माँ मान बर्पिंगटा मिस करूँ माँ छुआ सहित मार भी फायदा ए अच्छा नेक्स्ट है आप जंगरे बसैबे जंगरे बसैकरी धरते आप जंगरे बसई बसैकरी तार जो अच्छी चेन अच्छी कहीं पिला तो बेक सड़की पारना सी सागे सागे मुंडा एमती हो तेणुक आपंकर जो 2टा आंगुली अच्छे 2टा आंगुली माने जो आपंकर थंब आउ इंडेक्स ताको एमती रखिए तार चीन को सपोर्ट करेंगे तार जमी आपंकर ये जगह को धरवे जमी पिला हेडटा ड्रप हो आपन जो हाथर एजटा तार चेस्ट रहा बास ये पोजिशन पिला को धरले आराम से पिला को किसी भी कष्ट लगे आराम लगे ये सेमती लेफ्ट हैंड रे रब एंड टैप रब आराम से रब करेंगे किस समय रब करेंगे टैप करेंगे ये भी सेमती आपन एपट साइड रे पुणी एपट साइड भी से करेंगे सेमती 2टा आंगुली रखिले तार चिन को धरले एमती सपोर्ट रखिले हाथर यही एज रे सपोर्ट कले तार चेस्ट उपर रखिले सेमती रब एंड टैप ये है गोटे थर्ड आप एमती भी ट्राए करेंगे आउ फोर्थ है कौन ना आपंकर पिला को आपंकर धरतु हाथ अच्छे हाथ को आप गोटे जिन कहीदे आप पिला को जितेबाला भी मुवमेंट कर पूरा जेंटल हवा दरकार पिला को नहीं खाली टणा उटरा एपट सेपट ये टाणला से टाणला ये जो ब्रेनटा अच्छी ना पिलार ब्रेनटा बहुत इंपोर्टाट आटा गोटे लुज चैम्बर भितर से ब्रेनटा बर्तन रही जब आप बहुत हलचल हलचल करेंगे छुआ को टणा उटरा एपट सेपट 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 एपट सेपट करेंगे ताने से ब्रेन उपर से ब्रेनटा भितर ना गोटे आपंकर एमती हल्ला भाया हो सेकेंड बेबी सिंड्रोम बोली कहुए पिलार मुंड चहली पूरा ब्रेन चहली कहते आप बहुत इंपोर्टाट जिन जानता तेणुक पिलार मुवमेंटा सब स्मूथ करूँ तेना पिला जन को धरते आउ जन दौरान धीरे की देले धीरे की नहीं रखिले धीरे की करेंगे आउ जन को धीरे की देवे आपड़ भी जब कर बर्पिंग पूरा जेंटली करेंगे केबे भी जोर की जल्दी जल्दी सेक करेंगे छुआ को अच्छा आपंकर 3टा गला नेक्स्ट फोर्थ रहा आम कमी करवा पिला को आपंकर एमती कहली गोटे हाथ रहा हाथ उपर एमती पकई पारे आ सब मन रखता जिते भी आप बर्पिंग कर हेड पोजिशनटा सब बॉडी रू उपरको थी दरकार उपरको एमती कले किसी मीनिंग ना
बुझिपारे सब टिके एमती उपरକୁ କରିକି ରଖିବେ सो दैट पिलार गैसटा जमी बाहर उपरକୁ इजी हम समटाइम्स पिला बर्पिंग कला बेले झाड़ा द्वारा बाटे भी वायु पास कर दिखते सी भी बढ़िया कथा तो एमती करेंगे तार हाथ को एमती रखिकी ଆପଣ ଏମିତି କରିକି ତାର ହାତକୁ ଏମିତି ଏମିତି କରିପାରିବେ ଏମିତି ରଖିଲେ ଏପଟେ ଆପଣଙ୍କର ରଖିକିରି ତାର ଯେମିତି ମୁଁ ଧରିଛି ଦେଖିଲେ ଦେଖିପାରିଲେ ଆପଣ ହାତକୁ ତାର ମୁଣ୍ଡକୁ ଏଇଠି ସପୋର୍ଟ କରିପାରିବେ ଏମିତି କରିକିରି ରବ୍ ଏଣ୍ଡ ଟେପ୍ ରବ୍ ଏଣ୍ଡ ଟେପ୍ ଇଏ ବି ସେମିତି ପାଖାପାଖି 10 ମିନିଟ୍ ଏ ହାତ ଗଲା ଏ ହାତରେ ବି ସେମିତି କରିପାରିବେ ଇଏ ରହିଲା ଏ ହାତରେ ବି ଏମିତି କରିପାରିବେ ଏମିତି ସପୋର୍ଟ ଦେଲେ ହାତରେ ଏଇ ଦିଆ ହାତରେ ତାକୁ ସପୋର୍ଟ ଦେଲେ ତା ଚିନ୍କୁ ତାକୁ ସିଧା କରି ରଖିବେ ମୁଣ୍ଡ ଯେମିତି କହିଛି ନା ବଙ୍କା ନା ଟଙ୍କା पूरा स्ट्रेट रहिबो पूरा टिके ऊपर को रहिबो बस हाथ रे बढ़िया करी सपोर्ट को रखिले छुआ को फीडिंग कर साला परे ताको पूरी सेमती लेफ्ट हैंड रे रब एंड टेप हे गला ये गोटे जिनस आउ गोटे जिनस है जे आम पिला को समटाइम्स कहू जे पिला को आपनकर जमती आम ठाकुर को जुहार कर ठाकुर जुहार कला बेले जे पोजिशन आम कर मुंडिया मार्चन ठाकुर को सेमती भी करेंगे टिके बड़ पिला माने पाखापाखि धरते आम कहवा 2 मास 3 मास बेलू जो पिला माने टिके पिला सियाणे हेलानी सेतल आपण टिके पिला को ताको सेमती कर पारिबे जमती पिला माने धरंतु आपण बेड हला कि आपनकर लैप रे भी हो ताको एमती रखिकरी तार गोड़ दीटा एमती होला गोड़ रहिला गोड़ को नै आसले तार पेट तळ को दी पट गोड़ को नै आसले रखिले ताको एमती करिकरी पिला को टिके एमती ऊपर को टेकी रखिबे आपनको लैप रे भी रखिकी एमती ताको रब एंड टेप कर पारिबे नाही तो बिछाणा ऊपर फार्म मैट्रेस पूरा गद्दी वाला बिछाणा करिवेनी काना नाक सेतरे चापी जिवो ताको टिके फार्म वाला मैट्रेस ऊपर रखिकरी जेमती मु देखौजी आपण सेमती करिकी ताको टिके एमती रखिकरी भी ताको जोहार कला बेला ठाकुर को जेमती आम जोहार करछन्ते जोहार कला बेला करिकरी एमती टिके रखिकी भी ताको वर्क कर दे पारिबे तो ये ला गोटे मेथड तो डिफरेंट आपण एकाथर जे एकदम से सब हे जिवो सेमती होबने आपण ट्राई करंतु देखिबे धीरे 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 आ ऊपर आपण को मास्टरी आसी जिवो किंतु जेमती कहली सबटु बेस्ट आ कॉमनेस्ट आउ एकदम इफेक्टिव मेथड है एटा जोटा आपन कहली बट प्रॉपर मेथड जोटा आपन इनिशियल स्टार्टिंग टाइम रे कहली ताको टिके केयरफुल होइबे खाली नै जे एमती कांदे पके टिके थापड़ देबे से किछि मीनिंग नै सेतरे तो ये रहला पांचटा मेथड नेक्स्ट हमें आसीबा जे पिला केतरा क्वेश्चंस जे बर्पिंग पिला को आपनकर डबा खाउता छां को करबा दरकार कि नै 100% दरकार बर्पिंग माँ क्षीर खाऊ कि डबा क्षीर खाऊ समस्त करेंगे बोतल खाऊ छुआ को बर्पिंग दरकार कि निश्चय दरकार बोतल खाऊ बा ताटिया चामच खाऊ बा माँ क्षीर डायरेक्ट भी खाऊ खाई सारा पर गैस फॉर्मेशन हम ही हम जेहेतु पिला क्षीर खाऊे तेणुक बर्पिंग सब पिला कम से कम 8 मास 9 मास नहला पर्यंत सब पिला बर्पिंग करवा निहाती जरूरी नेक्स्ट क्वेश्चन आसला जे बर्पिंग केते समय करेंगे पाखापाखि 10 रु 15 मिनिट बहुत अधिक ना कि बहुत कम भी ना बर्पिंग आपनकर केबेटू स्टार्ट करेंगे डे 1 रु स्टार्ट करेंगे जो दिन प्रथम दिन आपन पिला फीडिंग स्टार्ट कले से दिन एका बर्पिंग स्टार्ट करेंगे प्रीमेच्योर छुआ जो मैंने बहुत कम पिला जो ओजन अच्छे कम बहुत ओजन कम लो बर्थ वेट पिला ताको बर्पिंग करहब कि ना डेफिनेटली करहब ताको बर्पिंग कला टिके स्पेशल प्रिकॉशन दरकार कहीं बहुत छोट रास्ता नाक रास्ता बहुत छोट बेक मोड़ी जबार संभावना बहुत थाए तो हेले भी पिला को धरिकी प्रॉपर मेथड रे आउ जन को असिस्टेंस रे ताको बर्पिंग निहाती करेंगे प्लस से जो लो बर्थ वेट प्रीमेच्योर बेबी मान आ गोटे एक्सट्रा जिन सब माँ मान को कंगारू मदर केयर भी करेंगे कंगारू मदर केयर होची जेमती कि माँ दीटा ब्रेस्ट मझे छोट पिला को जो प्रीमेच्योर बेबी मान को आम तल को एमती मुह माड़ी शोवा माँ पेटर पिला शुला गोटे कपड़ा चादर की जहाँ घोड़े देले पिला सॉक्स मोजा पिंधि टोपीटा पिंधि कांध पकईकि एमती बर्फ कर पारे आ द्वारा पिलार माँ हिटा भी छुआ पाक डायरेक्ट ट्रांसफर होगी आसो तमें पिलाटा गरम भी रही आउ पिला ता सहित आपनकर गैस बाहर भी इजी हम ये गोटे तरीका जो पिला प्रीमेच्योर और लो बर्थ वेट बेबी मान ये गोटे बेस्ट तरीका ताको बर्पिंग करने तो ये रहा बर्पिंग रिलेटेड किछिटा क्वेरीज जोटा मुझे भावुँ बर्पिंग नहीं जो आपनकर किसी क्वेश्चन थी जो डाउट थी जे जिनसा कहीं केते दरकार बहुत समय जो मैंने नुआ नुआ जो मैंने धरतु जस्ट 15 दिन 20 दिन छुआ जन्म होती कहीं नॉर्मली पिला आपनकर पाखापाखि 2-3 सप्ताह पाखु 15-20 दिन रु पाखापाखि 4 मास 3 मास 4 मास पर्यंत जो टाइमटा भारी पेनफुल टाइम से समय पेरेंट्स मैंने भारी असुविधा पड़ती जो पिला से समय ही छुआर राति टाइम भारी कलिक हुए पेट बहुत काटे कांदती भिड़मिड़ी होती बांती करती खाद्य पूरा दही भाया बाहर कर दिखती छेना चिला भाया प्रबल हाकुटी मारती पिला आपंकर बहुत परेशान करते मैंने झाड़ा परिश्रा गड़बड़ी हुए सब केतरे झाड़ा होनी केतरे झाड़ा बहुत हो जाऊे केतरे पिला 3 दिन 4 दिन पर्यंत झाड़ा जा पास करूनी तो यही सब प्रॉब्लम देखिए से समय पे जाती तो यही सब जिनपाई बर्पिंगटा सब बहुत इंपोर्टाट जिन जोटा को आप केबे भी कौन से फीडिंग
ପରେ ବି ତାକୁ ଆପଣ ବିଲକୁଲ ମିସ୍ କରନ୍ତୁନି। ତ ମାନେ ମୁଁ ସମରାଇଜ କରିବି ଏଇଆ ଯେ ବର୍ପିଂ ଖାଲି ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ମ୍ୟାନ୍ୟୁଭର ନୁହେଁ ପିଲାରୁ ଗ୍ୟାସ୍ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ। ବର୍ପିଂ ଇଜ ଏ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ଫିଡିଂ, ମନେ ରଖିଥାନ୍ତୁ। ପିଲା ଯେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣଙ୍କର 6 ମାସ ବୟସ ହେଇନି ଠିକ ଭାବରେ ବର୍ପିଂ କରନ୍ତୁ, ଆଉ ପିଲାକୁ ବି ଖୁସିରେ ରଖନ୍ତୁ, ଆପଣ ବି ଖୁସିରେ ରାତିରେ ଆରାମସେ ଶାନ୍ତିରେ ଶୁଅନ୍ତୁ। ଏଥର ମୁଁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ବାସ୍ ଏଇଠି ୱାଇଣ୍ଡ ଅପ୍ କରିବି। ଆପଣ ଭିଡ଼ିଓ କେମିତି ଲାଗିଲା ମୋତେ ଜଣେଇବେ, ଲାଇକ୍ ସେୟାର ଆଣ୍ଡ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିବେ। ଆମେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ପୁଣି ଗୋଟେ ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଟପିକ ସହିତ ଆମେ ଦେଖା ହେବା। ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୋତେ ବିଦାୟ ଦିଅନ୍ତୁ। ନମସ୍କାର।